जहां एक तरफ करेले का नाम सुनते ही कड़वेपन का एहसास हो जाता है। यकीन मानिए इस हरे और गहरे रंग की इस सब्जी का स्वाद भले ही मन को न भाए पर इसमें ढेर सारी एंटीऑक्सीडेंट और ज़रूरी विटामिन होती है। करेले का सेवन कई रूपों में किया जा सकता है। इसका जूस भी पी सकते हैं। इसका अचार बना सकते हैं। इसका इस्तेमाल सब्जी के रूप में तो किया ही जाता है। इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन ए भी पाए जाते हैं। इसके अलावा कैरोटीन, बीटा कैरोटीन, लौह तत्व, पोटेशियम और मैग्नीज जैसे फ्लेवोनॉइड भी पाए जाते हैं। करेले के फायदे। ताज़ा करेले के सेवन से दमा, सर्दी और खांसी जैसी समस्याओं से निजात पाई जा सकती है। करेले का सबसे बड़ा फायदा पाचन तंत्र में होता है। करेले का रस परजीवी कृमियों एवं अन्य जहरीले पदार्थों को भी नष्ट करता है। करेले का फल ही नहीं, इसकी पत्तियां भी इतनी गुणकारी होती कि यह मलेरिया के लक्षण दिखे तो कुछ करेले की पत्तियों को उबाल कर पी लीजिए। स्वाद के लिए नमक या शक्कर का प्रयोग भी किया जा सकता है। मधुमेह में करेले का रस बहुत ही असरकारी होता है। इसके आधी कप रस के सेवन से ही शरीर में इंसुलिन की मात्रा बढ़ जाती है। ये कैंसर की कोशिकाओं को भी बढ़ने से रोकता है। साथ ही ये अनीमिया के लिए भी लाभदायक सिद्ध होता है। शराब के अत्यधिक सेवन की लत को करेले का रस पीकर उतेरा जा सकता है। यह गुर्दे को भी साफ रखता है जिससे पीलिया रोग से बचा जा सकता है। करेले में अन्य सब्जी या फलों की तुलना में ज्यादा औषधीय गुण पाए जाते हैं। अतः प्रतिदिन करेले के रस का सेवन करना चाहिए जिससे कार्य करने की क्षमता और ऊर्जा दोनों ही बढ़ती है। यह नाम सुनकर मुंह में कड़वाहट का एहसास जरूर होता हो लेकिन इसमें मौजूद गुण आपको कई गंभीर बीमारियों से स्वस्थ रखने में कारगर साबित हो सकते हैं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें, उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को व अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाशमी.com चैनल और हाँ बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आप हाशमी.com की हेल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं।